सत श्री अकाल दोस्तों, स्वागत है तुहाडा एक बार फिर अपने अज दे इस नवे व्लॉग दे विच। जिस तरह कि आप सब नूं पता है कि हरेक बंदे नूं आपो अपने अलग अलग तरह के शौक हुंदे आ, किसी नूं गड्डियां दा, किसी नूं खाण पीण दा, किसी नूं वधिया वधिया कपड़े पहनण दा। सो आपो अपनी मैंटैलिटी, आपो अपने शौक ने। सो अज आप गल करन जा रहे हैं मेरे अपने शौक की खुद की। मैनूं घर दे विच प्लांट्स जिवें तुसीं पिछे देख ही रहे हो, गमले आ जिहड़े, ये लगाउण दा बहुत शौक है। तकरीबन 7-8 साल तो मैं जिहड़े गमले लगा रहा वा, अलग अलग तरह के प्लांट्स, फ्लावर वाले, वैसे ग्रीनरी वाले प्लांट्स। तो अज थोड़ा फ्री टाइम से दोस्तों, मैं सोचा कि इन्हों की गुडाई की जाए, तो इन्हों जिहड़ा इन्हों का पालन पोषण वाल इन्हों का ध्यान दिता जाए थोड़ा जिहा, क्योंकि तकरीबन 10-12 दिन हो गए इन्हों इन्हों की देख रेख मेरे तो चंगी तरह नहीं हो सकी, क्योंकि खेत तुहानू दस्सिया सी टमाटरों के बिजी सी। अज असी इन्हों की जिहड़ा की आ गुडाई वगैरह करांगे, अते थोड़ा बहुत तुहानू नाल नाल दसांगे कि किस तरह का मतलब किहड़ी वैरायटी आ ते किस तरह किन्ने चिर च तैयार हो जाते हैं। सो आओ दोस्तों, पहला तो इन्हां दी नाल नाल गडाई करदे आ, ते नाले आपां तुहानू इस बारे दसदे आ कि ये मतलब कित्थे किहड़ा प्लांट किवें रखना ते की सिस्टम। सो दोस्तों चकदे आ जी खुरपी, ते फिर करिए आपां अज गडाई अपने इन्हां गमलिआं दी, इन्हां पौद्यां दी। सो सब तो पहला मैं दसदा तुहानू, ये जिहड़ा हैगा ਇਹ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈਗਾ ਐਬੋਰਬਿਟੇ। ਇਹ ਵੈਸੇ ਹੈ ਤਾਂ ਆਊਟਡੋਰ ਪਲਾਂਟ ਆ, ਪਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਫੰਗਸ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਕਾਰਨ ਇਹ ਮਤਲਬ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੁਰਝਾ ਗਿਆ, ਪਰ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾਲੋਂ ਕਾਫੀ ਹਾਲਤ ਇਹਦੀ ਚੰਗੀ ਹੈ। ਕੁਛ ਇਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਅਸੀਂ ਦਵਾਈ ਵਗੈਰਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਪਾਈ ਸੀ, ਇੱਕ ਦੋ ਵਾਰ ਗਡਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹਾ ਇਹਦਾ ਅੱਗੇ ਨਾਲੋਂ ਫਰਕ ਹੈ। ਸੋ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹਦੀ ਗਡਾਈ ਜੀ। ਦੋਸਤੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਆ ਪਲਾਂਟਸ ਜ਼ਰੂਰ ਲਗਾਇਆ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪਲਾਂਟਸ ਆ ਇਹ ਗ੍ਰੀਨਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ, ਗ੍ਰੀਨਰੀ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਤਕਰੀਬਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਲਾਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਫੁੱਲਾਂ ਵਾਲੇ ਆ ਇਹ ਸੀਜ਼ਨਲ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਪਰ ਜਿਵੇਂ ਆਹ ਗ੍ਰੀਨ ਲੀਫੀ ਨੇ ਇਹ ਸਦਾ ਬਹਾਰ ਵਾਂਗੂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਵਧੀਆ ਵੀ ਬਹੁਤ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇੱਕ ਰੋਇਲ ਫੀਲਿੰਗ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਟਰਾਈ ਕਰਕੇ ਦੇਖੋ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਟਾਈਮ ਸਪੈਂਡ ਕਰਨ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਸਟ੍ਰੈਸ ਜਿਹੜਾ ਘੱਟਦਾ ਹੈ, ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਜਿਵੇਂ ਘਰ ਹੁੰਦਾ ਮਾਇੰਡ 'ਚ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਬੰਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਫੀਲਿੰਗ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਸਪੈਂਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਤਕਰੀਬਨ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਸਾਰਾ ਟੈਨਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸਟ੍ਰੈਸ ਜਿਹੜਾ ਘੱਟ ਜਾਂਦਾ। ਸੋ ਇਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਹੀ ਇਹ ਪਲਾਂਟ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਵੈਸੇ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੀ ਵਿੱਦਿਆ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ, ਉਹ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਇਹਦੀ ਗਡਾਈ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਆਹ ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪੇਡੇ ਲਿਆਣ ਕੇ ਲਾਏ ਨੇ। ਸੋ ਅੱਗੇ ਆ ਗਿਆ ਜੀ, ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਗੁੱਡ ਲੱਕ ਪਾਮ। ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ ਅਸੀਂ 5 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਦੋਸਤੋ ਇਹਨੂੰ ਲਗਾਏ ਨੂੰ, ਅਤੇ 5 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਚੁੱਕਿਆ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੜਦਿਆਂ ਸਰ ਐਂਟਰੀ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਰੱਖਿਆ ਫਰੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ। ਸੋ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਆ, ਇਹ ਵਰਾਇਟੀ ਹੈਗੀ ਐਰਿਕਾ ਪਾਮ ਦੀ, ਇੱਕ ਵਰਾਇਟੀ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਵੀ ਗ੍ਰੀਨ ਲਾਈਫ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਦਾ ਬਾਰੇ ਨੇ, ਐਵੇਂ ਪੱਤੇ ਇਹਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਪਲਾਂਟਸ ਨੇ ਦੋਸਤੋ ਆਪਣੇ ਇੱਥੇ ਪਏ ਨੇ ਫਰੰਟ 'ਤੇ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਆਊਟਡੋਰ ਪਲਾਂਟਸ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਫਾਇਦਾ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਵੱਡੇ ਗਮਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾਇਆ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵਾਧਾ ਉਹ ਵੱਡੇ ਗਮਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਉਣ ਨਾਲ ਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਛੋਟੇ ਗਮਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਆਹ ਜੜ੍ਹ ਆ, ਇੱਥੋਂ ਚੜਾਈ ਨਹੀਂ ਫੜਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ, ਅਤੇ ਇਹ ਛੋਟਾ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਆਹ ਚੀਜ਼। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਡੇ ਗਮਲੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾਉਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ, ਆਪਣੇ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ 7-8 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਲਗਾਉਂਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਟਾਈਮ ਸਪੈਂਡ ਕਰਕੇ। ਆਹ ਫਿਰ ਐਰਿਕਾ ਪਾਮ ਜੀ, ਹਾਂਜੀ ਐਰਿਕਾ ਪਾਮ ਵਾਲੀ ਵਰਾਇਟੀ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਵੀ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਫਰੰਟ ਵਾਲੇ ਪਲਾਂਟਸ ਨੇ। ਸ਼ੌਂਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤਕਰੀਬਨ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 100 ਪਲੱਸ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਗਮਲਾ ਹੋਊਗਾ, ਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਓ ਦੂਜੇ ਹੋਰ ਵੀ ਮੈਂ ਗਮਲੇ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ ਦੋਸਤੋ, ਅਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਔਰਗੈਨਿਕ ਖਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਔਰਗੈਨਿਕ ਖਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਮਿਰਚਾਂ ਦਾ, ਹਰੀ ਮਿਰਚ ਦਾ ਬੂਟਾ ਜਿਹੜਾ ਘਰੇ ਲਗਾਇਆ, ਅਸੀਂ ਅਜੇ ਸਿਰਫ ਹਰੀ ਮਿਰਚ ਜਿਹੜੀ ਔਰਗੈਨਿਕ ਖਾਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਲਗਾਏ ਨੂੰ ਤਕਰੀਬਨ 1.5-2 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਦੋਸਤੋ, ਅਤੇ ਗਡਾਈ ਮੰਗ ਰਹੇ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਬਰਸਾਤ ਦਾ ਪਾਣੀ ਕਾਫੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗ ਚੁੱਕਾ, ਅਤੇ ਕਾਈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰੀ ਜੀ ਜੰਮ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਗਡਾਈ ਨਾਲ ਦੋਸਤੋ ਬੂਟੇ 3-4 ਦਿਨ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਖੁਦ ਹੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨੁਹਾਰ ਬਦਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਦੇਖੋ ਇਹਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਮਿਰਚਾਂ ਵੀ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਦਿਖਾਓ ਦੇਖੋ ਨਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਨਵੀਆਂ ਟਾਹਣੀਆਂ ਫੁੱਟੀਆਂ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਮਿਰਚਾਂ ਦੋਸਤੋ। ਮਿਰਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਤੇਜ਼ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਕੌੜੀ ਹੈ। ਆਹ ਖੁਦ ਪੇਂਟ ਕੀਤੇ ਨੇ ਦੋਸਤੋ ਸਾਰੇ ਗਮਲੇ, ਪੇਂਟ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਟੂ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜੀ ਆ ਵਰਮੀ ਕੰਪੋਸਟ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਪਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ,
पर यह नहीं भी आप तकरीबन 10-12 दिन ही पा देनी है, महीने डेढ़ दो बाद पाने हैं, क्योंकि ज़्यादा भी कई गमले आ सो ज़्यादा वर्मी कंपोस्ट वगैरह खाद पाने दवाइया पाने खराब हो जाते दोस्तों। तो अगे आ गया जी एलोवेरा, ये जेडे कि अजक दसते हैं मैडिसिनल पावर ये बहुत है जी, स्किन वास्ते वालों वास्ते लोग अजक यूज करते एलोवेरा, हर तरह का प्लांट दोस्तों तुम्हें मिलेगा जी। हाँ जी दोस्तों, तो यह रहा मनी प्लांट जिद न कि अपने पंजाब एक गल बड़ी प्रचलित है कि मनी प्लांट जिधर ज़्यादा हो जाता है तो उधर पैसे ज़्यादा आते हैं, वैसे मैंने तो लगता कि पैसा मेहनत नाल ही आता है। सो यह है मनी प्लांट, अगे अलग अलग तरह के दोस्तों ये सीजनल फ्लावर जोड़े आ फ्लावर वाले प्लांट्स ने, फ्लावर वाले बूटे ने। तो एक मैं तुम्हें होर दिखाना चाहवागा, ये मैं बहुत पसंद है, यदा नाम है मदर ऑफ थाउजेंड्स, ये बिल्कुल छोटे जिहे लगाया दोस्तों, इहदी जिहड़ा वाधा बहुत हौली हौली हुंदा, ये बहुत घट वाधा, इन्नी रफ्तार नहीं गी वाधे की हैगी, जिवें आपां कह लईए कि दो तीन महीनों के जिवें दूजे पेड़े थोड़ा जिहा वध जांदे ने, ये इन्नी स्पीड नाल नहीं वाधा, स्पीड कह लो जां कह लो कि इहदा जिहड़ा अंतराल आ वधन दा समां वह बहुत लंबा। सो अगे दोस्तों ऑरगैनिक की फिर दुबारे गल करिए, बैंगणा का बूटा भी असीं घरे लगाया होया दोस्तों, ये बैंगणा का फलावर है, उपर भी असी अलग अलग तरह के फ्लावरस जोड़े लगाए हुए हैं। आप दोस्तों स्नेक प्लांट, इन स्नेक प्लांट भी कहते, वो किस्म च आ जाता जी, ये भी बहुत सोहना लगता जी। सो ये जेडे सारे बाहर पेडे ने जी, ये सारे ग्रीनरी वाले ने, देखो दोस्तों ये भी गडाई करने वाली है, आप यही कहने कि हरेक न अपने घर में कुछ ना कुछ पेड़े जरूर लगाने चाहिए है, एक तो घर मतलब कि हरियाली सोहनी लगती है, दूजा आपू जाने अनजाने कई चीज़ा आप नहीं पता होंगे जिद कि बहुत ज़्यादा फायदे होंगे हरियाली के, तो फायदे फायदे ने जी घर के, गडाई तकरीबन सारे पेड़ ही दोस्तों मंग रहे हैं, काफ़ी टाइम हो गया जी गडाई की, पेड़ के दूजे जोड़े फुल वगैरह ने होर प्लांट्स के जोड़े बीज डिग के आ देखो दोस्तों उगते आ रहे हैं, अलग अलग नाम ने इन्हों दोस्तों जो नाम होंगे ने ना जी, ये प्लांट्स के यहोजे फ्लावर के इन्हों नाम बहुत होंगे ने औखे होंगे ने, इन्हों साइंटिफिक जो नाम अलग तरह के होंगे ना, देखो दोस्तों एक होर बैंगन का पेड़ा जी, ये एक होर उगया हुआ जी, देखो अलग अलग तरह के। अगे दोपहर खिड़ी आ गई जी, साडा बेसिक जिहड़ा कह लईए फ्लावर जिहड़ा फ्लावर प्लांट बेसिक जिहड़ा दुपहर खिड़ी दा, सो इस तरह अलग अलग ने जी ये साडे कोल। आ जिहड़ा जिहड़ा पेड़ा मैं प्लांट जिहड़ा मैं गोड़ रहा, इहदे नाल जिहड़ा प्लांट आ इसे कलर ये डबल कलर च रहिंदा, नीचो देखो जामनी रंग दा ते उपरों ग्रीन हुंदा जी, इहनूं रोयो प्लांट कहिंदे, रोयो प्लांट इंग्लिश दे विच, ते अगे फिर स्नेक प्लांट की किस्म आ गई। ये बहुत तक्कड़ प्लांट हुंदे ने आ वाले, ये मतलब धुप छां बरसात ये सारा कुछ चल जाते हैं, जिवें कई प्लांट्स होंगे ने ना भी छेती ज्यादा धुप लगी ज्यादा मीह पै गया सेगल नाल सलाब नाल सुक जाते हैं, छेती सुकते नहीं दोस्तों। सो अगे भी तुहानू विखाउने आ एक साडा निका जिहा प्लांट है, ये मतलब इहनू बहुत बचा बचा के रखना पैंदा, इहदा नाम भी बहुत होर तरह का, थोड़ा हस मिलना जिहा, इहदा नाम है डोंकी टेल प्लांट जी, इहनू डोंकी टेल कहिंदे, इहदा थोड़ा जिहा कलर ग्रीन है, कई बार यदा रंग थोड़ा थोड़ा वाइटिश हो जाता, तो लसन दियां तुरियां वर्गा लगता दोस्तों, डोंकी टेल प्लांट आ गया जी। उस तो बाद जिहड़ा मसालियां वाला प्लांट कह लो एक, जिहनू आपां कड़ी पत्ता कहिंदे आ जी, ये दोस्तों वो है कड़ी विच पाइए तो तकरीबन जिहड़े अजकल मिक्सचर बनते हैं नमकीन बनते हैं उन्हां विच भी ये पत्ता जिहड़ा मिलाया जांदा, जिहदे नाल कि टेस्ट आ बहुत ज़्यादा वधिया हो जाता, तो होर भी इहदे हैल्थ नूं अपने कई बेनीफिट ने इहदे, तो इस तरह यह कड़ी पत्ता हो गया दोस्तों। उस तो अगे ग्रीनरी वाले सारे प्लांट ने उपर दोपहर खिड़ी असी तकरीबन हर कि अपना फस्ट फ्लोर तो इतने थले तो उपर भी जी दोपहर खिड़ी है, मतलब आप जो घर का कह लो बाउंड्री वाला वो उपर दोपहर खिड़ी लगाई है, देखो दोस्तों से थले आ गया जी, आप यदि बॉल बन जाती है पेडे की गोल, इनू बॉक्सवुड कहा जाता जी, बॉक्सवुड नाम तो जाने जाता इस पेडे को, यह बहुत ही प्यारी यदि गलाई दोस्तों इस तरह करके बॉल बन जाती है, तो बहुत सोहना लगता है, ये मतलब कि इस तरह का पेड़ा है कि इनू आप गुंद के जिम्मे गुत वगैरह गुंदी जाती है मेढी बनाई जाती है, उस तरह दी टाणियां हौली हौली माली वगैरह जिम्मे गार्डनर होंगे वह गुंद के इनू बना सकते हैं, जिस तरह भी डिजाइन आप तैयार करना चाहते, बहुत छोटा से जो लिया तकरीबन साल के 5-6 इंच ग्रोथ हुई है, बहुत घट वाधा जी, भी
अगे आ गया जी रबड़ प्लांट। दोस्तों रबड़ प्लांट जिहड़ा इहनू भी लगाए नूं सानूं तकरीबन 5-6 महीने हो गए ने। इहदी ग्रोथ तां बहुत सोहणी है जी, ते बहुत ही प्यारा लगता है। मतलब एक लाइट ग्रीन कलर इहदा साइड ते लाइट जिहा येलो लगता, एक तरह की कपड़ा मोटे कपड़े की फीलिंग दिंदा, जिवें सियाली कपड़ा नहीं हुंदा मोटा उहो जी फीलिंग दिंदा जी, बहुत सोहणा लगता जी। अगे आया जी अपना यह भी एक ग्रीन लीफी प्लांट है जी, ये सदाबहार वाला जी, इस तरह रहिंदा आउटडोर प्लांट है जी भी। तो अगे आ गया अपना जी पोइजन बल्ब, इहनू पोइजन बल्ब कहा जाता जी, यह भी इस तरह हरियाल च रहिंदा जी, इहदे विच लाइना बनिया हुई धारियां इस तरह रहिंदियां ने बरकरार, तो बहुत ही प्यारा पेड़ा दोस्तों। तकरीबन तुसीं देख सकते हो मेरे नाल कि सारे घर दे विच असीं फ्रंट ते लगाया होया, इधर फिर दुपहर खिड़ी ये बहुत प्यारी लगती, इहनूं असीं तां नहीं छड्डदे कि अपना बेसिक जिहड़ा इत्थों दा फ्लावर है प्लांट है। शुरू तो छोटे हुंदिआं देखदे सीगे जदों मतलब ज़्यादा इन्ना सानूं शौक भी नहीं सी उदों गमलिआं दा, ते उदों तों असीं देखदे आ रहे छोटे छोटे कुजिआं जिहां दे विच घरदिआं ने पहलां लगाया हुंदा सी इहनूं, ते बहुत ही प्यारा लगता सीगा, ते हरमन प्यारा कह सकदे आ जी दुपहर खिड़ी बच्चे बच्चे ने। इस तरह कोई असीं इनडोर प्लांट भी लगाए हुए ने, ये हैगा जिहड़ा अपना जी डिफेन बचिया नाम इहदा, ये दो पेडे सी डिफेन बचिया दे लगाए ने, ते ये जिहड़ा ये हैगा जी स्नो क्वीन, बहुत प्यारा लगता दोस्तों। इस तरह ही इहदे पत्ते रहिंदे ने इनडोर, थल्लों जिवें इहदे पत्ते थोड़े थोड़े सड़दे जांदे आ जां खराब हुंदे जांदे आ, ते नवें पत्तियां जिहड़ी ग्रोथ आ उह आई जांदी है जी, ते बहुत सोहणे लगदे ने जी। थोड़ी थोड़ी इहनां दी वी गडाई होण वाली दोस्तों, इहनां नूं जिहड़ा पानी दी है कोई ज़्यादा जरूरत नहीं पैंदी, क्योंकि असीं छावें रखे ने आ, ते छावें रखण नाल इहनां दी सलाब रहिंदी है। ज़्यादा भी पानी जे इहनां नूं पावांगे दोस्तों तां ये ठीक नहीं रहिंदे पेडे जी, इहनां दे पत्ते गलने शुरू हो जांदे आ। घर दी छत ते भी कुछ प्लांट्स लगाए ने, टेंगलड हार्ट्स इहनूं कहिंदे आ, ते बाकी जिहड़ियां किस्मां नीचे ने आ सारियां जिहड़ियां असीं बनेरे दे कोल फ्रंट ते रखियां ने, इह तकरीबन जिहड़ियां तुहानूं थल्ले किस्मां दिखाईआं ने उहदे वर्गे आ, थोड़ा जिहा इह अलग आ। भी कंगी बाम अपना आ गया जी, इहनूं कंगी बाम आखिआ जांदा है, इह भी इसी तरहां ग्रीन लीफी सारे, तो इह भी टेंगलड हार्ट्स आ गया। विचकार इधर तुहानूं दिखाया सीगा जी अपना दुपहर खिड़ी आ गया। इस तरह असीं मतलब कि शकीन कह लो असीं गमलिया के प्लांट्स के फ्लावरस के है जी। हाँ जी दोस्तों इस तरह ही कुछ पनीरी आप घर भी बीजी सी टमाटर ने, जिमें खेत बीजिए, पर घर बीजन का तरीका थोड़ा अलग सगा। घर असी ट्रेया के बीजी सी, ट्रेया के कोको पिट यानी कोकोनट का बरादर ला के वर्मी कंपोस्टर ला के असी जी वह बीजी सी, बहुत सोहनी पनीरी हुई है। वैसे सानू साडा फस्ट टाइम सगा ट्राई किया, सानू इन्नी उम्मीद नहीं कि इन्नी वधिया हो जूगी, पर बहुत सोहनी हुई है ये पनीरी। तकरीबन एक ट्रे दे एक पीस दे विच जाने कि एक टोए दे विच असी ट्रे दे दो तो तीन पेडे जिहड़े आ उह लगाए हुए आ, ते बहुत सोहनी हुई है पनीरी। इहनू थोड़ा जिहा सवेरे थोड़ा जिहा शाम नूं पाणी पाईदा, अजे तक किसी किस्म की पेडा मरन की कोई भी दिक्कत नहीं आई सानू, ते इसे मैनूं लगता भी तकरीबन 4 to 5 दिनां दे विच लाउण नूं जिहड़ी रेडी होगी तैयार होगी, ते इहचों बूटे जिहड़े असी आ पट के खेत लै जांगे ते उत्थे लगा देंगे सेम जिवें पहला दूजे लगाए सीए। तुहानू पिछले ब्लॉग दे विच पिछली वीडियो दे विच दिखाया सीगा, इह तकरीबन दोस्तों एक महीने दे विच बूटे एडे होए ने जी, जिन्नी कि इहनां दी ग्रोथ है। सो हुण अज इहनू पाणी पाउणा असीं, ते विखाउने आ तुहानू किन्ना कु असीं पाणी पाउणे आ, ते पाणी पाउण दा जिहड़ा साडा तरीका उह की है। इस तरहां असीं इहनू फुहारा विधी नाल स्प्रे वाला पंप जिहड़ा आपां वरदे आ उहनू 2-3 वारी चंगी तरहां धो के ते उहदे नाल स्प्रे करदे आ, तां जो इहदे विच पहलां पुरानी कीती स्प्रे दे जिहड़े आ तत् अंश आ उह ना रहि जाण। फुहारा विधी नाल पाणी दोस्तों बहुत वधिया लगता, एक बूटे दे उपर जोर दी पाणी नहीं डिगदा, तकरीबन थोड़ा थोड़ा पाणी जिहड़ा ड्रेंच हो के जिहड़ा पैंदा जी, ते बहुत वधिया रहिंदा जी। देखो दोस्तों इन्ना इन्ना पाणी बस आपां इहनां नूं लगाउणा, ते शाम नूं थोड़ा थोड़ा पाणी होर लगा दित्ता जाएगा। पाणी दा टाइम थोड़ा जिहा असीं अज लेट हो गए हां, सवेरे इस वक्त इहनूं 7-8 वजे असीं पहलां पाणी लगा दिंदे सीगे जी, अज थोड़ा जिहा लेट हो गया पानी लगाउण तों। सो असीं इहनूं फ्रंट दे तां रख्या जी, दिन चढ़दे नाल इहनूं धुप भी लगदी है जी, ते बाद चों 11-11:30 वजे तक इत्थे फिर जिहड़ी आ उह छां आ जांदी है, क्योंकि इहनूं धुप ते छां दोवां चीज़ां दी जरूरत आ। हाँ जी दोस्तों ये सी अपना अज दा वलॉग अज दी वीडियो, कमेंट करके दस्सिओ किस तरह लगा तुहानूं अज दा वलॉग। चैनल नूं सबसक्राइब करिओ, वीडियो नूं लाइक करिओ, शेयर करिओ। जल्द ही असी फिर आवांगे अगली वीडियो लैके तुहाडे लई, तद तक लई जुड़े रहो। वीडियो देखने लई बहुत बहुत धन्यवाद।